इस सवारी से आए और हो? हम ये पीछे वाली सवारी से आ गए बस 25 मिनट में 30 किलोमीटर। तो आप ये बताओ गाड़ी का स्पीड कितना था, कमेंट सेक्शन में बताओ। और ये है दारगढ़े गुले, दारगढ़े चौक बोल सकते हैं, ऐसे ही दिखता है, देख लो। और इसके बगल में यहाँ पे है रॉयल एनफील्ड का शोरूम, बस उधर ही जा रहे हैं। ये जो सुपरवाइज़र है, ठीक है, उनका नाम है राजेश, ठीक है, उनके साथ बात करते हैं, ठीक है। राजेश भाई, गाड़ी रेडी है? गाड़ी पूरा रेडी है। पूरा रेडी? पूरा रेडी, सब कुछ लगा दिए एक्सेसरीज? पूरा कंप्लीट है। और मेरे बाकी सारे एक्सेसरीज लगा देंगे? हाँ लगा देंगे। चलो ठीक है, मैं आपका नंबर यहाँ पे दे दूँगा, ठीक है। ओके। तो भी सब्सक्राइबर यहाँ पे आएंगे, उनको अच्छा सा डिस्काउंट दे देंगे ना? हाँ जरूर देंगे। चलो ठीक है, आगे मिलते हैं गाड़ी वीडियो में। और ये है उनका शोरूम, यहाँ पे बहुत सारे बाइक्स हैं, बहुत सारे मस्त। भाई ये स्पेशल एडिशन देख लो। और ये हमारे हंटर, सेरेटे देखेलो ये ना गोटा फुटपैक्स। हाँ ये भाई है जाना का, ठीक है, ये मैं लगा रहा हूँ, क्वालिटी मस्त है, बहुत भारी है। इन दिखाने वाला था, ये सब एक्सेसरीज है, सब लगेगा। ये दो लगा रहा हूँ। और यहाँ पे जो इसका सिलेंडर है, इसका कैप है, और जो ब्रेक का जो फ्लूइड है उसका लगेगा, वो कवर भी लगाया हुआ। तो ये सब के सब जाना से मंगाया हुआ था, ठीक है। और एक जो है मेरा हेडलाइट लगेगा, वो सबसे लास्ट में लगेगा। और ये भैया जो हैं वो लगाएंगे। हेलो बोल दो भैया। हेलो। ये यहाँ के टेक्नीशियन है, हेड टेक्नीशियन है, ठीक है। जो भी काम करवाना है ना यहाँ पे इनके पास करा सकते हो, बहुत अच्छे भैया हैं। ये देखो सब लग गया। तो भैया यहाँ पे काम होते होते बहुत देर हो गया था, शाम ही हो गया था। तो इसके बाद हम सीधा चलते हैं पूजा की तरफ। और यहाँ पे पंडित जी वो डिटेल्स में पूजा करते हुए। गाड़ी का शुभारंभ हो गया। हम लोगों का पूजा हो गया है खत्म, अभी जस्ट। तो अभी पूरे दिन का फास्ट तोड़ने के लिए हम जा रहे हैं होटल अनीता। नहीं,
मेरे भाई और बहनों, अभी कहाँ पे हम दिखाई दे रहा है? ये है, ये हमारे घाटी माँ मंदिर, जहाँ पे हम लोग पूजा कराने आए थे। पूजा द्वार सुनी माँ, देखिए ये हमारे घर के पास ही है। तो पूजा हो गई गाड़ी का पूरा, इसका वीडियो मैं अटैच कर दूँगा इसके साथ। तो बात ये हुआ, हम लोगों का गाड़ी का एक्सेसरीज लगाते लगाते थोड़ा लेट हो गया था, तो इसलिए हम लोग थोड़ा जल्दी से आ गए, क्योंकि शाम भी हो रखा है ऑलरेडी। इसीलिए यहाँ पे जल्दी से ये देखो पूजा करवा के बस मंदिर से निकल ही रहे हैं। तो आज का दिन ऐसे ही ख़त्म होता है, आगे तो व्लॉग आता रहेगा। सॉरी, क्या बोला था? सेल्फी लॉग आता रहेगा। आगे बहुत सारे ट्रिप मार के, अभी तो शुरुआत ही हुआ है। चलो भाई, बाय बाय, गुड नाइट। आगे व्लॉग में मिलते हैं। कैसा लग रहा है गाड़ी घर ले जाते हुए? बहुत अच्छा लग रहा है, मज़ा आ गया।